खुशू काम करेगा, खुशू काम करेगा ना, काम करेगा ना तू। अच्छा हम सैंडविच खरीदते किराया तो बना देंगे घर में, ब्रेड लाएंगे शाम को बना देंगे घर में, इसमें क्या है। पापा है। हाँ पापा लाए थे ना। अच्छा पापा को दिखा दिखा खाना। ओके वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। सिल्वा जी फोन पर बात नहीं करता और अभी मम्मा आया हूँ भी का वो 3 सैंडविच इसके पापा लाए थे सुबह में, ठीक है। इस छोटू के स्कूल से आते समय में, एक झमू के लिए, एक छोटू के लिए, एक खुशू के लिए। और खुशू को हाथ में दिए तो फिर छोटू भी अपना खाई। खुशू क्या किया, वो खिड़की पे चढ़ के वो थोड़ा थोड़ा चिड़िया को दाना दे रहा था, खाया नहीं, फेंक रहा था। उसको फेंकने के चक्कर में हम बोले कि छोटू तुम खा लो, नहीं तो वो सब फेंक देगा। छोटू ने अपना खा लिया, अपना तो खा लिया, छोटू ने अपना वाला भी खा लिया, उसका वाला भी खा लिया। अब जो एक ठो था किसका, झमू का, तो झमू का देख लिया कि उसका है। अब वो बोल रहा है कि उसका वाला दो, अपना वाला तो फेंक दिया, फिर उसका वाला फेंक देता है, इसलिए हम लोग छुपा के रख दिए। वो आया, उसका देख लिया उसका देख लिया वो सैंडविच। आप बोल रहा है कि मुझे नहीं दिया, वो खुद खा ली, मुझे नहीं दिया, मुझे खुद खा ली। इसलिए हम बोल रहे हैं कि शाम को हम ब्रेड मंगाएंगे, सैंडविच हम बनाएंगे, घर में खा लेना। यही बात है। अरे 1 घंटा से 2 घंटा, 2 घंटे से 3 घंटे डिमांड बढ़ गई आपकी। तो हम तो इतने घंटे तो हम लाइव भी नहीं चलाते हैं सुबह में। कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है, क्यों आवाज नहीं आ रही है मेरी। अच्छा तो ऐसा शिकायत लगता है गूंगा का वो ऐसी शिकायत लगाता है। मम्मा एने पेन आम क्या हो गया। मैं सैंडविच नहीं खाया। कहाँ है दीदी, झमू दीदी खा ली। तुम खाता। अच्छा ठीक है, हम बना देंगे ना, शाम को लाएंगे ब्रेड, तुम आ रहे हैं हम अभी।